नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके इस चैनल पर। मैं हूं विक्की आनंद और आप देख रहे हैं अपना चैनल। दोस्तों, ये वीडियो काफ़ी दिनों बाद आ रहा हमारे चैनल पे और हम अब कोशिश करेंगे कि हमारा वीडियो कंटिन्यू हो। तो आज हम लोग देखने वाले हैं किस प्रकार से हम लोग डिजिटल साइन जो करते हैं कॉपी पेस्ट करके हम लोग अभी तक करते आ रहे हैं। लेकिन हमारे आईडी में जो है अब नया सिस्टम दे दिया गया है। हालांकि काफ़ी दिनों से दिया गया है, लेकिन इसको हम लोग को द्वारा उपयोग नहीं किया जाता है। तो आज हम लोग देखेंगे किस प्रकार से हम लोग केवल क्लिक के माध्यम से, मतलब हम लोग को जो डॉक्यूमेंट नंबर हम लोग कॉपी करते हैं B1 और खसरा का, उसको कॉपी नहीं करना है। डायरेक्ट हम लोग को उसको बस क्लिक करने पे हो जाएगा हमारा। तो चलिए देखते हैं, चलते हैं सिस्टम में और देखते हैं किस प्रकार से इसको किया जाता है। तो चलिए देखिए, देखते हैं हम लोग। ये हमने लॉगिन कर लिया है। लॉगिन करने के बाद ये हमारा फर्स्ट सेटअप है। जैसे हम लोग यहाँ पर क्लिक कर रहे हैं, जैसे आप यहाँ पर देखेंगे नीचे स्टेटस बार दिखाता है, यहाँ पर रार दिखाता है, EDS रार दिखाएगा, EDS डॉट रार। और नीचे जहाँ हम लोग क्लिक करते हैं तो दिखाता है EDS एप डॉट जिप दिखाता है। तो हमको EDS डॉट रार को लोड करना है। लोड करने के बाद जो हम लोग इसमें क्लिक करेंगे, ये हमारा लोड हो जाएगा। लोड करने के बाद जो है हम लोग इसको विनरार सॉफ्टवेयर डाउनलोड करते हैं। सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने के बाद हम लोग डाउनलोड कर लेते हैं, इसको इंस्टॉल करेंगे। ये शायद दूसरे लैंग्वेज में हो गया है, और कोई बात नहीं। हमारे डाउनलोड फोल्डर में गए और हमारा जो रार है इसको हम लोग राइट क्लिक करेंगे और विन रार के माध्यम से हम लोग इसको एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। हमारा फाइल एक्सट्रैक्ट हो गया। और इसके बाद जो हम लोग यहाँ से सेटअप चलाएंगे, शायद ये मेरा सिस्टम पहले से हो चुका है, इसलिए ऐसा नहीं हो पा रहा है। तो हम लोग क्या करेंगे, इसके बाद जो है यहाँ से ओपन करेंगे EDS को। EDS ओपन करने के बाद यहाँ पर दिखाई दे रहा है हमारा स्टार्ट सर्विस। हम लोग स्टार्ट सर्विस में क्लिक कर देंगे। हमारा EDS सर्विस DSC सर्विस स्टार्ट हो गया है। अब इसके बाद जो हम लोग डिजिटल सिग्नेचर में सबसे लास्ट ऑप्शन में जाएंगे, नया डिजिटल हस्ताक्षर में। इससे पहले कि हम लोग देख लें कि हमारा कौन कौन सा DSC नहीं हुआ है। तो जो चौथा है ऊपर से ऑप्शन, ये प्रबंधन डिजिटल हस्ताक्षर समस्या निवारण, और चौथा जो ऑप्शन नया डिजिटल हस्ताक्षर, यहाँ पर जाके और सत्यापित खसरा से हम लोग यहाँ से इसमें से लिस्ट देख लेंगे कि हमारा कौन कौन सा लिस्ट नहीं हो पाया है। हमारे पास देख रहे हैं कि हमारा ये जो खसरा है इतना सारे, इसमें से लिस्ट हैं जो कि डिजिटल सिग्नेचर्स अभी दिखाई दे रहा है। इसको हम लोग नोट पैड में या फिर किसी एक्सेल फाइल में कॉपी कर लेते हैं। ठीक है, अब इसको जो हम लोग क्लोज करेंगे और यहाँ पर हम लोग नया डिजिटल हस्ताक्षर जाके क्लिक करेंगे और यहाँ पर खसरा या खतौनी बनाएं और डिजिटल हस्ताक्षर के में क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आगे हमारा, यहाँ पर हम लोग ग्राम चुनेंगे और उसके बाद हम लोग खसरा नंबर देख लेते हैं, एक इसका 131/2, इसको सेलेक्ट करते हैं। ये चूँकि बंधक इसलिए प्रतिबंधित दिखा रहा है, लेकिन फिर से हम लोग कोशिश करते हैं इसको PDF बनाने की प्रक्रिया प्रारंभ करें। हम लोग इसमें क्लिक करेंगे, PDF फाइल बनाने में क्लिक करेंगे।
अब जो है हम लोग इसको P2 PDF साइन करें क्लिक करेंगे। इसके बाद हमारा ओपन हो गया। इसके बाद फिर से हम लोग यहाँ पे डिजिटल साइन में क्लिक करेंगे। डिजिटल साइन में क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये सेलेक्ट सर्टिफिकेट का आ जाएगा। हम लोग सर्टिफिकेट को ओके करेंगे और हम लोग इसमें पिन इंटर करेंगे। ये हमारा डिजिटल हस्ताक्षर पूरा हो गया। इसके बाद ओके करते हम लोग इसको। जैसे फिर से हम लोग B1 PDF साइन करें में क्लिक करेंगे। यहाँ आ गया डिजिटल साइन में क्लिक करेंगे। ये हमारे पास फिर से नीचे आ जाता है। अगर ध्यान रहे अगर सामने नहीं आ पा रहा है तो नीचे स्टेटस बार में हम लोग क्लिक करेंगे। यहाँ पर जो आपका स्टार्ट वाला बार है वहाँ पर यहाँ पर ओके करेंगे हम लोग। हमारा हस्ताक्षरित हो गया। तो यहाँ पर आप लोगों ने देखा कि किस प्रकार हम लोग इसमें विदाउट कॉपी की हम लोग केवल क्लिक से करते हैं। अब हम दूसरा खसरा नंबर देख लेते हैं। ये 1/2 है, ये काफ़ी बड़ा है। PDF बनाने की प्रक्रिया प्रारंभ करें में क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ क्लिक करेंगे और PDF फाइल बनाने में क्लिक करेंगे। ये हमारा PDF फाइल बन गया। ओके में क्लिक करेंगे हम लोग। अब इसके बाद जो है हम लोग फिर से इसमें क्लिक करके देखते हैं। ये डिजिटल साइन हो गया। तो इस प्रकार से हम लोग करते हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हो सके तो वीडियो को अपने दोस्तों को शेयर कीजिए ताकि वो इसका लाभ उठा पाएँ। वीडियो देखने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।